आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे ईयरबड्स के बारे में जो बहुत ही सस्ता प्राइस में होने वाला है। जी हाँ, ये टाइगर कंपनी का ईयरबड्स है जो कि बहुत ही प्यारा है और बहुत ही कम प्राइस में होने वाला है। आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आपको इसकी पूरी वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी। सब्सक्राइब करके लाइक कर दीजिए और अगर आपको शॉर्ट वीडियो में ही पता करना है कि इसकी प्राइस क्या है तो हमें कमेंट में वही प्राइस लिख दीजिए, हम इसकी आपको प्राइस बता देंगे और लिंक भी डाल देंगे जहाँ से आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। इसलिए मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर हम इसकी बात करें तो इसमें आपको 10 एमएम का ड्राइव मिल जाएगा जो कि 1200 से 1500 के बीच में जो ईयरबड्स आते हैं उनमें मिलेगा और क्वालिटी आप देख ही सकते हैं कितना प्यारा क्वालिटी दिख रहा है।